فتبعوه ما تتل الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون صدق الله مولانا العظيم. حصول برکت کے لیے ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد مع الجود والكرم وعلى اله واصحابه بارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله. قرآن کریم کی سورہ بقرہ کی ابھی جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے, گزشتہ اپنے اس درس میں بھی اسی آیت کریمہ کی تلاوت میں نے کی تھی اور اس کا ایک حصہ ہم نے بیان کیا تھا اور عرض کیا تھا کہ تین قسطوں میں یہ بیان ہوگا. پہلی قسط مکمل ہو رہی ہے. یہاں پر یہ ذکر کیا گیا کہ قوم یہود جنہوں نے اللہ کے حبیب ہمارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ پر نازل شدہ کتاب قرآن مقدس پر ایمان لانے سے انکار کیا, تو ان کے انکار کی وجہ بیان کی گئی. ایک تو ان کے پاس بہت سارے ہیلے بہانے تھے, اور یہاں پر ایک اہم وجہ بھی یہ بیان کی جا رہی کہ ان کا معاملہ یہ جادو کے پیچھے پڑ گئے. جادو سیکھنے کے لیے جادوگروں کے پیچھے پڑ گئے. اور جب کوئی شخص جادو سیکھنے کی غرض سے جادو کے پیچھے پڑ جاتا ہے تو پھر وہ معاذ اللہ قرآن سے دور ہو جاتا ہے. تو یہ یہودیوں کا معاملہ یہی تھا کہ یہ جادو سیکھنے کے چکر میں رہ گئے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ, اور وہ اس کی اتباع میں لگ گئے, اس کی پیروی میں لگ گئے جو شیطان پڑھا کرتے تھے حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں. وما کفر سلیمان, حضرت سلیمان نے کفر نہیں کیا, ولیکن الشیاطین کفروا, بلکہ شیطان کفر کیا, شیطانوں نے کفر کیا. یعلمون الناس السحر, کہ وہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے. اس آیت سے ایک اہم خبر یہ دی جا رہی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی جو یہودی جادو سیکھنے کی غرض سے جادوگروں کے پاس جاتے تھے, ان کے پاس جنتر منتر جو سیکھتے تھے وہ سب کفریہ کلمات ہوتے تھے جس میں کفر بولنا پڑتا تھا. لیکن یہودیوں نے یہ مشہور کر دیا تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ جادو سکھایا ہے, بلکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو وہ معاذ اللہ نبی بھی نہیں مانتے تھے, کہتے تھے ایک جادوگر ہے. تو ان کا جادو دنیا میں پھیلا ہے اور ان سے ہم نے جادو سیکھا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف سے اس الزام اور تہمت کو دور فرمایا کہ ان کا یہ الزام ہے یہودیوں کا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جادوگر تھے. نہیں, بلکہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کوئی ایسا جادو نہیں کیا اور نہ انہوں نے کفر کیا. وما کفر سلیمان, حضرت سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا. یہ اللہ تعالیٰ کے اس فرمان سے یہ ظاہر ہوا کہ جادو کرنا اس میں کفر ضرور ہوتا ہے, جادو کرنے والا وہ کافر ہو جاتا ہے. اسی لیے حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف سے یہ دفاع کیا جا رہا ہے کہ حضرت سلیمان نے کفر نہیں کیا, کیونکہ اگر انہوں نے جادو کیا تو پھر معاذ اللہ کفر ہو جاتا. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا, البتہ وہ جو کفر کرتے تھے وہ شیطان ہیں. اسی لیے حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان کی ان ساری کتابوں کو لے کر کے اپنے تخت کے نیچے دفن کر دیا تھا تاکہ کسی کو کتاب بھی نہ ملے, کوئی جادو ہی نہیں سیکھے, جادو کا یہ سلسلہ ہی بند ہو جائے.
लेकिन जब आपका विसाल हुआ, आपकी वफात हुई, तो यहूदियों को शैतान ने बता दिया कि सुलेमान ने अपने तख्त के नीचे वो किताबें दफन की हैं, उसको खोद करके निकालो तो फिर तुम्हें जादू सीखने का मौका मिलेगा। तो किसी तरह से चोरी छुपके फिर वहां पर पहुंचे और जब उन्होंने वहां खोदा तो वो किताबें वापस उन्हें मिल गई। फिर वो किताबें लेकर के जादू उन्होंने सीखना शुरू किया, जिसकी वजह से जादू दुनिया में बहुत ज्यादा फैल गया। ये हिस्सा पहली किस्त में अर्ज किया था। अब यहां से जो दूसरा हिस्सा है इसी आयत के करीमा में, चूंकि ये आयत बहुत लंबी है, पूरी आयत मैंने पढ़ी, अब इसका जो दूसरा है, वमा उन्ज़िला अलल मलकैन बिबाबिल हारूत व मारूत, और वो जो उतारा गया तो फरिश्तों के ऊपर के बाबिल में हारूत और मारूत को, वमा युअल्लिमानी मिन अहदिन हत्ता यकूला इन्नमा नहनु फितना, और वो किसी को जादू नहीं सिखाते थे जब तक के ये न कह देते कि हम आजमाइश हैं, तुम लोग कुफर न करो। यहां तो फरिश्तों का जिक्र है जिनको बाबिल कुएं में लटका दिया गया है, जिनका नाम है हारूत और मारूत। किस्सा तो बहुत तवील बयान किया गया है, लेकिन इसके मुतालिक बहुत सारी मनगढ़ंत रिवायतें, गढ़ी हुई कहानियां बयान की गई हैं। लिहाजा इन सब से सरफे नजर करते हुए, इनको एक किनारे करते हुए, सिर्फ और सिर्फ इसका खुलासा ये अर्ज कर रहा हूं, जो कि खास हमारे मोतबर मुफसरीन इकराम ने बयान फरमाया, क्योंकि हारूत और मारूत के किस्से के मुतालिक जो इतनी भी कहानियां, जितने भी किस्से बयान किए गए हैं, उनकी जब तहकीक की गई तो अक्सर तो मनगढ़ंत हैं, बनाई हुई कहानियां हैं। लिहाजा इन सब से सरफ नजर करते हुए, ये तो है, इतना साबित है कि दो फरिश्ते जो कौमी बनी इसराइल में उतारे गए और उनको आजमाइश के लिए भेजा गया था, लेकिन वो आजमाइश में थोड़ा सा खरे न उतरे, उनसे लफ्जिश हुई, तो अल्लाह तबारक तआला के हुक्म से कि अब तुम्हें या तो आखिरत का अजाब लेना है या दुनिया का, तो उन्होंने दुनिया के इस अजाब को या दुनिया की सख्ती को बर्दाश्त कर लिया, इसलिए उन्हें बाबिल कुएं में लटका दिया गया, ताकि यहां दुनिया का इनको, ये दुनिया की गिरफ्त में आ गए और आखिरत में इनको कोई अजाब नहीं होगा। लेकिन हारूत और मारूत को जो सजा दी गई है उसकी वजह क्या है, ये काबिल गौर है। इनको भेजा गया था कि लोगों के दरमियान रहो, इंसानों के दरमियान रहो और तुम बचे रहो, ताकि तुमसे कोई ऐसी गलती सरजद ना हो जाए, मगर उनसे कुछ गलती सरजद हो गई। असल में मामला यह था कि अल्लाह ताला ने इंसानों को भी पैदा फरमाया और फरिश्तों को भी पैदा फरमाया, लेकिन फरिश्तों के अंदर कुव्वत शहवानी नहीं है। शहवानी कुव्वत यानी जो शहवत इंसान को होती है कि वो जो नाजायज ताल्लुकात कायम कर लेता है और साथ ही साथ उसकी वजह से वो अपनी शहवत पूरी करता है, तो ये शहवत की कुव्वत फरिश्तों में नहीं है, इसीलिए उनके यहां शादी ब्याह का कोई तस्वूर नहीं। इंसानों में शादी ब्याह का तस्वूर रखा गया इसलिए कि इंसान के अंदर शहवत रखी गई है, हर इंसान के अंदर शहवत का मादा है कि जिसकी वजह से उसको ख्वाहिश होती है और वो अपनी इस ख्वाहिश को ख्वाहिश की तकमील के लिए, ख्वाहिश पूरी करने के लिए कोई रास्ता ढूंढता है। लेकिन शरीयत मुतहरा ने हलाल रास्ता अता किया कि शादी करके, निकाह करके अपनी ख्वाहिश पूरी करें। तो ये जो ख्वाहिश पूरी की जाती है, ये चूंकि हर इंसान के अंदर एक कुव्वत शहवत रखी हुई है, लेकिन ये शहवत की कुव्वत फरिश्तों में नहीं है। फरिश्ते बिल्कुल पाक साफ हैं, उनसे कभी ये चीज होती ही नहीं है, इसीलिए उनके यहाँ तवालुद और तनासुल यानी बच्चे पैदा करना, बच्चे होना वगैरह इनके यहाँ है ही नहीं है, क्योंकि अल्लाह ने कुव्वत शहवत उनके अंदर नहीं रखी। वो फरिश्ते चूंकि मुकद्दस हैं, पाकीजा हैं, उनके अंदर कुव्वत शहवानी नहीं है। लेकिन इन दो को ये फख्र हुआ कि हम तो इंसानों से अफजल हैं, इसलिए कि हमारे अंदर कोई ऐसी बुराई, कोई ऐसा गुना नहीं, तो अल्लाह ताला ने आजमाइश के लिए उनके अंदर कुव्वत शहवत रख दी। देखें कि तुम्हारे अंदर अगर वही कुव्वत शहवत रख दी जाए तो तुम क्या महफूज रहोगे। तो कुव्वत शहवत उनके अंदर रखने की वजह से
उनसे गलती सरजद हो गई तो उसी गलती की सजा के तौर पर अल्लाह ताला ने हुक्म फरमाया कि अब दुनिया की सजा कबूल करो। यहां यह बताना था कि इंसानों के अंदर जो शहवत की कुव्वत रखी गई है, इंसान के अंदर शहवत है, मगर फिर भी इंसान जिसके अंदर अल्लाह का खौफ है, अल्लाह तबारक तआला के अहकाम की इताअत और फरमाबरदारी करता है, तो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक शहवत को अपने कंट्रोल में रख करके हलाल और जायज तरीके से वो अपनी शहवत पूरी करता है। अल्लाह तबारक तआला को अपने उन बंदों की फजीलत जाहिर फरमाना था कि जो बंदे शहवत के होते हुए भी नाजायज और हराम कामों की तरफ नहीं जाते, नाजायज रास्ते की तरफ नहीं जाते, शहवत है मगर फिर भी वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के खौफ से कंट्रोल करते हैं, काबू में रखते हैं और फिर अल्लाह के हुक्म के मुताबिक वो जायज और हलाल रास्ते से अपनी ख्वाहिश पूरी करते हैं। तो उन बंदों को एक फजीलत अता की गई है, अल्लाह ने उनको एक ऊंचा मकाम अता फरमाया, इसलिए फरिश्तों पर यह जाहिर करने के लिए उनसे कहा गया कि तुम्हारे अंदर कुव्वत शहवत होती तो तुम काबू कर सकते, तुम्हारे अंदर वो कुव्वत हमने रखी ही नहीं है, लिहाजा तुम अगर महफूज हो तो कोई बहुत बड़ा कमाल नहीं है। जैसे एक इंसान के अंदर वो शहवत की कुव्वत ही नहीं है तो अगर उसको ख्वाहिश नहीं हुई तो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जिसके अंदर कुव्वत शहवत रखी हुई है अब वो अगर काबू कर लेता है, कंट्रोल में करता है, तो यह बहुत बड़ा कमाल है, बहुत बड़े कमाल की बात है। एक मिसाल और मैं दूं तो आपको अच्छी तरह से समझ में आए। जैसे एक इंसान के अंदर गुस्सा बिल्कुल है ही नहीं, गुस्सा है ही नहीं है, तो अगर किसी इंसान के अंदर गुस्सा है और वो गुस्सा आने के बाद कंट्रोल कर लेता है, काबू में कर लेता है, तो वो शख्स बहुत बड़ा कामयाब है। उस पर अल्लाह की खास रहमत होती है कि जो गुस्से पर काबू कर ले, गुस्से को काबू में कर ले, कंट्रोल कर ले, क्योंकि गुस्सा इंसान की एक कुव्वत शहवत में से ही है, लेकिन अगर काबू कर लेता है, कंट्रोल कर लेता है और गुस्से को पी जाता है, तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वल काज़िमीन अल गैज़ वल आफ़ीन अनिन नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। जो गुस्से को पी जाते हैं, गुस्से को पी जाना यानी कंट्रोल कर लेना, सब्र कर लेना, गुस्से को खत्म कर लेना और लोगों को माफ कर देते हैं, अल्लाह ताला उन मुहसिनीन को बहुत पसंद फरमाता है। तो गुस्से को होने के बाद, यानी गुस्सा आने के बाद उसको कंट्रोल कर लेना, यह बहुत बड़े कमाल की बात है। और अगर किसी को गुस्सा आया ही नहीं और कभी आता ही नहीं है तो वहां तो कंट्रोल करने का कोई मतलब ही नहीं है, तो वो तो पहले ही से उसके अंदर गुस्सा नहीं। जिसके अंदर गुस्सा है और फिर कंट्रोल करता है तो वो शख्स काबिले मुबारकबाद है और अल्लाह ताला की रहमत का मुस्तहिक होता है। इसी तरह से इंसानों के अंदर शहवानी कुव्वत, हेजानी कैफियत मौजूद है, उसके बावजूद भी अगर अल्लाह के खौफ से वो हराम रास्ते की तरफ नहीं जाते बल्कि अपने आप को कंट्रोल करके, काबू में रख करके, अल्लाह की रजा के मुताबिक जायज तरीके से अपनी ख्वाहिश की तकमील करते हैं, तो अल्लाह ताला उन पर अपनी रहमतें नाजिल फरमाता है। तो यहां फरिश्तों को ये कुव्वत दी गई कि तुम्हारे अंदर तो थी नहीं, लिहाजा अब तुम्हारे अंदर वो कुव्वत डाली जाती है, देखते हैं तुम्हारे अंदर कितना काबू है और कंट्रोल है, लेकिन वो कंट्रोल नहीं कर पाए, काबू नहीं कर पाए, तो फितने में मुबतला हो गए, आजमाइश में खड़े ना उतर सके, इसलिए अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया कि तुमको अब सजा मिलनी है क्योंकि तुम्हारे अंदर जो हमने कुव्वत शवानी रखी और तुम काबू ना कर सके और तुम आजमाइश में कामयाब ना हो सके, लिहाजा अब दुनिया की सजा इख्तियार कर लो या तो आखिरत की सजा। तो उन्होंने कहा कि हमको दुनिया की सजा काफी है, तो दुनिया की सजा के तौर पर उन्हें बाबिल कुएं में लटका दिया गया है और वो कयामत तक ऐसे ही लटके रहेंगे। जब कयामत कायम होगी उस सजा से उनको छुटकारा मिलेगा, फिर अल्लाह के हुक्म से जन्नत में पहुंचेंगे। तो यहां इनका जिक्र आ रहा है, तो उनसे भी, उनको भी ये जादू का इल्म हासिल था, लेकिन उनसे कहा गया था कि जादू दूसरों को सिखाना नहीं, लेकिन वो भी अगर किसी को सिखाते थे तो पहले ये बोलते थे कि भाई ये जादू मत सीखो इसलिए कि इसमें कुफ्र हो जाएगा, तुम्हारे लिए आजमाइश है और हम लोग आजमाइश बन करके आए हैं, लिहाजा जादू मत सीखो। उसके बावजूद, उनके बोलने के बावजूद भी अगर कोई कहता नहीं हम सीखना ही चाहते हैं, तब उसको जादू सिखा देते हैं। तो अब वो तो चूंकि मुबतला हो ही गए थे, फितने में मुबतला हो गए थे, तो लिहाजा जो उनसे जादू सीखने के लिए आता था तो पहले उसे बताते थे
कहते थे कि जादू मत सीखो क्योंकि उससे कुफर हो जाएगा, तुम कुफर मत करो, ईमान बर्बाद हो जाएगा, ईमान जाया हो जाएगा, हमेशा के लिए जहन्नम में चले जाओ। उनके समझाने के बावजूद अगर कोई नहीं मानता था, कहता था कि नहीं हमको जादू सीखना ही है, तो उसको वो सिखा देते थे। वो जादू सीखने वाला मुसलमान नहीं रह जाता, मोमिन नहीं रह जाता, बल्कि वो माजल्ला काफिर हो जाता। यहां से एक बात जाहिर हुई कि जादू दुनिया में मौजूद है और जादू का असर भी होता है, लेकिन अब जादू का असर किस हद तक हो सकता है उसका आगे जिक्र आ रहा है। जादू का असर किस हद तक हो सकता है और जादू का असर कैसे होता है, क्यों होता है, इसका भी यहां पर जवाब दिया जा रहा है। जैसे हमारे जहन में एक बात है और हम इस बात पर पूरा यकीन भी रखते हैं, हमारा अकीदा भी है कि अल्लाह के चाहे बगैर कुछ नहीं हो सकता, जब तक अल्लाह न चाहे कुछ नहीं हो सकता। तो फिर ये जादूगर अगर जादू करते हैं तो उसका असर क्यों होता है? जहन में सवाल आता है, एक जहन में सवाल उभरता है कि जब हमारा ये इस्लामी अकीदा है, हमारा इस बात पर ईमान है कि जब तक अल्लाह न चाहे कुछ नहीं होगा, लिहाजा अगर कोई जादूगर किसी पर जादू करता है, उसके जादू के असर की वजह से अगर माजल्ला वो परेशान हो गया, यानी उसकी रोजी रुक गई, बीमार पड़ गया या तरह तरह की तकलीफों में मुब्तला हो गया, तो अल्लाह नहीं चाह रहा है और जादूगर चाह रहा है, तो जादूगर के चाहने से हो गया, अल्लाह के चाहने से नहीं हुआ, ऐसा कैसे हुआ? बहुत गौर से सुनिए, यहां जो हमारा ईमानी इस्लामी अकीदा है वो बिल्कुल बरहक है कि अल्लाह जब तक न चाहे कुछ नहीं हो सकता। अल्लाह जब तक न चाहे कुछ नहीं हो सकता, एक पत्ता भी हिलता नहीं है अल्लाह के हुक्म के बगैर, अल्लाह के हुक्म के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता है। हाँ, अलबत्ता अल्लाह ताला ने अगर किसी को इख्तियार दे दिया, अल्लाह ताला ने किसी को काबू और कंट्रोल और ताकत अता फरमाई, तो फिर उसको उसके इख्तियार के मुताबिक वो असर भी होता है। यानी अगर जैसे हमको एक पावर है, हमको एक इख्तियार है, हमने इख्तियार दे दिया, अब तुम इस इख्तियार को इस्तेमाल करो, तो अब तुम जिसको हमने इख्तियार दे दिया अगर वो अपना इख्तियार अपना पावर इस्तेमाल करता है तो उसका असर जरूर होगा। तो इसी तरह से अल्लाह तबारक तआला ही के हुक्म से कि उनको इख्तियार दिया जाता है, लेकिन इख्तियार इस हद तक होता है कि उसमें भी अल्लाह की मर्जी शामिल होती है। तो अल्लाह की मर्जी के मुताबिक जिनको इख्तियार दिया जाता है वो उस इख्तियार का असर भी होता है, लेकिन फिर जब अल्लाह चाहे तो वो इख्तियार वापस लिया जाता है, उनका वो पावर छीन लिया जाता है। यहां पर ये बात तो साबित हो गई कि इख्तियार पावर अल्लाह ताला की तरफ से ही दिया जाता है। तो जादू के अंदर भी अगर कोई असर है तो वो अल्लाह ताला के हुक्म ही से है, अल्लाह के हुक्म ही से, अल्लाह के हुक्म के बगैर नहीं है। तो इसका मतलब यह हुआ कि असर हकीकत में वो अल्लाह के हुक्म से ही होता है। किसी भी चीज का अगर असर हो रहा है, किसी चीज के अंदर कोई चीज पैदा हो रही है, तासीर पैदा हो रही है, तो वो अल्लाह के हुक्म से ही है। इसीलिए सारे उलमा फरमाते हैं मुअस्सिर हकीकी सिर्फ अल्लाह है। मुअस्सिर हकीकी का मतलब असर पैदा करने वाली जात, किसी चीज पर किसी चीज का असर पैदा करने वाली जात वो सिर्फ अल्लाह की है। हाँ, अलबत्ता बीच में कोई ना कोई किसी चीज के लिए सबब और वसीला बन जाता है। जैसे इसकी एक मिसाल है, किसी चीज के गर्म होने के लिए, किसी चीज को गर्म करने के लिए आग एक जरिया है। पानी गर्म करना है तो आग उसके लिए जरिया है। वैसे एक जरिया नहीं, कई जरिए हैं, करंट भी है, धूप भी है। तो ये सारे जराए अल्लाह ने पैदा किए हैं। जैसे किसी चीज को गर्म करना है, उसके अंदर हरारत पैदा होनी है, तो हरारत और गर्मी के लिए अल्लाह ताला ने आग के अंदर एक तासीर रखी है, एक असर रखा है कि ये आग का काम है गर्म करना, ये आग का काम है जलाना। तो आग के अंदर हरारत और जलाने की जो तासीर और ये असर, ये अल्लाह ने रखी है। और जब तक अल्लाह चाहे आग के अंदर जलाने और गर्म करने और हरारत की तासीर होगी, और जब अल्लाह चाहे तो वो तासीर खत्म भी कर देता। यही वजह है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया लेकिन आग ने जलाया नहीं। अगर ऐसा होता कि
कि हर आग जलाने ही का काम करती है और आग का काम ही जलाना है और आग के अंदर जलाने की तासीर ही है, तो हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम को तो जल करके खाक होना चाहिए था। लेकिन तारीख शाहिद है और कुरान भी इस बात का सबूत पेश कर रहा है कि हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम को आग में डाला गया लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम जलने नहीं, हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम को आग ने जलाया नहीं, बल्कि वही आग जिससे बहुत दूरी पर जिसके सामने से या उसके ऊपर से अगर कोई परिंदा गुजरता तो जल भूक करके राख हो जाता था, वही आग हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम के लिए गुले गुलजार बन गई है, बाग बन गई है। हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम बड़े आराम से बैठे, तो गोया हर चीज के अंदर तासीर पैदा करना ये अल्लाह तबारक तआला के हुक्म से है। जब तक अल्लाह का हुक्म होगा उसके अंदर असर बाकी रहेगा, और जब अल्लाह का हुक्म होगा कि ये असर खत्म हो जाए तो वो असर उसका खत्म हो जाता है। लिहाजा आग का काम जलाना है, आग का काम हरारत पैदा करना है, गर्मी पैदा करना है, लेकिन इसके अंदर जो तासीर है ये भी अल्लाह ताला के हुक्म से है, और जब चाहे अल्लाह ताला वो तासीर खत्म कर दे। इसी तरह से जादू के अंदर भी जो तासीर अल्लाह ने ही रखी है कि इस जादू का असर होगा, लेकिन जब अल्लाह चाहे तो वो तासीर खत्म कर दे। तो इसीलिए कहा गया कि जादू के अंदर तासीर और असर तो है कि इसकी वजह से फला को नुकसान पहुंचे, फला को तकलीफ आए, फला को बीमारी आए, लेकिन ये भी अल्लाह ताला ने उसमें तासीर रखी है, और जब तक अल्लाह ताला चाहे तो वो तासीर बाकी रहेगी और उसका असर होता रहेगा, और फिर जब अल्लाह चाहे तो वो असर खत्म हो जाएगा। अब किसी को जादू होता क्यों है, होता क्यों है, यहां भी एक काबिले गौर मकाम है। यूं तो जादू के अंदर अल्लाह ने तासीर रखी है, इस तरह आग के अंदर जलाने का असर रखा गया कि इसका काम है जलाना, इसके अंदर तासीर रखी है ये जला देगी, और इसके अंदर ये तासीर रखी है कि इसके ऊपर कोई चीज रखेंगे तो गर्म हो जाएगी। तो जिस तरह आग के अंदर अल्लाह ने असर रखा है इसी तरह से जादू के अंदर भी अल्लाह ने असर रखा है, लेकिन अगर कोई उसकी जद में आता है, उसकी जद में आता है तो वो जादू का असर उस पर हो जाता है, और अगर उसकी जद से महफूज रहना है तो उसके लिए जो तरीका बताया गया है उस तरीके के मुताबिक अगर वो कोशिश करता है तो उसके जद से महफूज रहेगा। जैसे एक मिसाल के जरिए, बहुत ज्यादा ठंडी अगर कहीं है, बहुत ज्यादा ठंडी है, माइनस डिग्री में है, तो ठंडी का काम है इंसान हो या कोई भी चीज हो उसको असर पैदा करेगी, और उस ठंडी की वजह से इंसान बिल्कुल ही कभी कभी उसकी ये पोजीशन हो जाएगी कि उसका खून मुंजमद हो जाएगा, जम जाएगा। तो अब ठंडी के जद में जो भी आएगा ठंडी उसे नुकसान पहुंचाएगी, लेकिन उसकी जद में आने से बचने के लिए इंसान क्या करता है, बहुत सारी चीजें पहन लेता है, यानी ऐसे ऐसे कपड़े या ऐसी चीजें कि जो उसको ठंडी से बचा सकें, जिसको हम प्रिकॉशन भी कह सकते हैं, यानी बचाने की तदबीरें। तो जब किसी ठंडे इलाके में जाना होता है तो इंसान ठंडक से बचने के लिए बहुत सारे हिफाजती सामान इख्तियार करता है, फिर वो ठंडी से बच जाता है, ठंडी से महफूज होता है, लेकिन अगर वो चीजें इख्तियार नहीं करता है तो ठंडी उसे लगेगी। इसी तरह से गर्मी से बचने के लिए इंसान बहुत सारी चीजें अपना लेता है कि एसी में आ गया तो गर्मी से बच गया, या अगर बाहर उसको निकलना ही पड़ा, लू लगने वाली है तो लू से बचने के लिए कुछ तदबीरें इंसान अपना लेता है, लेकिन अगर वो तदबीर नहीं इख्तियार करता है तो उसकी वजह से लू लग जाती है, और लू लगने की वजह से वो परेशान होता है। इसी तरह से जादू का भी मसला है कि दुनिया में जादू फैला हुआ है, अब उस जादू का असर होता है, जद में जो भी आएगा उस पर असर होगा, लेकिन उससे बचने के लिए जो तदबीरें बताई गई हैं अगर उन तदबीरों को इख्तियार करता रहे तो वो जादू से महफूज रहेगा। लेकिन अगर हो भी गया, जैसे जादू का असर हो भी गया, तो उसको भी दूर करने और उसको काटने के लिए भी कुछ आमाल और कुछ वजाइफ बताए गए, उनको इख्तियार करके वो जादू के असर से महफूज हो सकता है। जैसे बीमारी, बीमारी कोई इंसान ये नहीं चाहता कि मुझे बीमारी लगे, या कोई चाहता है, कोई इंसान नहीं चाहता है बीमारी लगे, तो बीमारी से बचने की इंसान कोशिश करता रहता है। अगर हमको ये मालूम है कि ये खाने से हम बीमार हो जाएंगे तो वो खाना छोड़ देते हैं, ये बीमारी बढ़ जाएगी तो वो चीज खाना छोड़ देते हैं, परहेज करते हैं। तो ये सब तदबीरें क्यों इख्तियार कर रहे हैं, ताकि बीमारी हमको न लगे।
लेकिन तदबीर इख्तियार करने के बाद भी अगर हमसे कहीं चूक हो गई और बीमारी लग गई, भाई हम तो कोशिश तो करते रहे कि बचने की कोशिश करते रहे लेकिन बीमारी लग गई तो अब क्या करेंगे? तो बीमारी का इलाज करेंगे ताकि बीमारी दूर हो जाए। तो डॉक्टर के पास, किसी हकीम के पास, किसी अच्छे स्पेशलिस्ट के पास जा करके उसका इलाज कराते हैं, तो बीमारी भी आई अल्लाह के हुक्म से और शिफा भी होगी वो अल्लाह के हुक्म से। तो जिस तरह बीमारी इंसान को लगती है और बीमारी लगने की वजह से इंसान बीमार हो जाता है, क्योंकि बीमारी के कुछ जरासीम फैले हुए हैं और वो जरासीम जब उस पर असर करते हैं तो उसकी जद में वो आ गया तो बीमार तो होना ही है। कैसा भी क्यों ना हो, इंसान कोशिश तो करता है, तदबीर इख्तियार करता है, लेकिन फिर भी बीमार हो जाता है। कई बार तो देखा गया अच्छे अच्छे डॉक्टर बीमार हो जाते हैं। अगर डॉक्टर के इख्तियार में ये होता कि मैं डॉक्टर हूं तो मुझे बीमारी लगना ही नहीं चाहिए, तो फिर कोई डॉक्टर बीमार ही नहीं होता। लेकिन डॉक्टर भी बीमार होते हैं, जबकि वो जानते हैं कि कौन कौन सी चीजें से बचना है, वो जानते हैं कि क्या तदबीर इख्तियार करना है। सारी तदबीरें इख्तियार करने के बाद भी, हिफाजती इंतजाम के बावजूद भी वो बीमार हो जाते हैं, तो इसका मतलब यह कि अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की मर्जी के मुताबिक बीमारी भी लाइक होती है, बीमारी लगती है, और फिर जब अल्लाह ताला चाहे तो वो बीमारी दूर भी होती है, उससे शिफा भी हासिल होती है। अब शिफा हासिल करने के लिए, बीमारी से रिहाई हासिल करनी, छुटकारा हासिल करने के लिए बहुत सारी तदबीरें हैं, दवा है और साथ साथ कुछ वजाइफ भी हैं, तो दोनों को हम इख्तियार करते हैं तो अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के फजल से बीमारी दूर होती है और बीमारी से हमें शिफा मिलती है। इसी तरह से जादू का भी मामला है कि अगर हम जद में आ गए तो उसके लिए कुरान करीम की तिलावत, नमाजों की कसरत और फिर अल्लाह की बारगाह में खूब गिड़गिड़ा करके दुआएं करना, अल्लाह की राह में तवाज़ो, इनके सारी इखलास के साथ सदका तो खैरात करना, ये सब बीमारियों को और साथ ही साथ जादू के असरात को दूर करने की एक तदबीर है, और इस तदबीर से हम जादू से महफूज हो सकते हैं। इससे पहले भी मैंने बताया था कि दो सूरतें कुरान पाक की, सूरह फलक और सूरह नास। सूरह फलक यानी कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, सूरह नास यानी कुल औज़ु बिरब्बिल नास, जो इनको अव्वल आखिर 11-11 बार दरूद शरीफ और 7-7 मरतबा सूरह फलक सूरह नास पढ़ करके पानी में दम करके वो पी ले तो इंशाल्लाह उसके जादू का असर खत्म हो जाता है, जादू का असर खत्म हो जाता है। और बचने के लिए एक और तदबीर भी आपको बताता हूं, इसको याद रखिए। जब भी कोई चीज खाना हो तो बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मअस्मिहि शैउन फिल अर्ज़ि वला फिस्समाई वहुवस समीउल अलीम, ये पढ़ करके अगर खाएं तो खाने की चीज में अगर कोई जादू किया गया है तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से जादू कभी नहीं होगा। वो जो खिलाने के साथ जो जादू का असर होता है, तो ये अगर बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मअस्मिहि शैउन फिल अर्ज़ि वला फिस्समाई वहुवस समीउल अलीम, ये अगर पढ़ करके खाते हैं तो इंशाअल्लाह खाने की सूरत में कभी जादू होगा ही नहीं। इस सिलसिले में एक बड़ी मशहूर हदीस पाक है, रिवायत है कि एक मरतबा कोई चैलेंज की बात आ गई थी, किसी गैर मुस्लिम यानी ईसाई ने यह कहा था कि तुम्हारे कलाम में, कलामुल्लाह में इतना असर है तो जरा दिखा दो। हजरत साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि हमारे कलाम में इतना असर है कि हम जहर भी खा ले तो हमको असर नहीं होगा, जहर भी खा ले तो असर नहीं होगा। हजरत साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु अन्हु ने चैलेंज कर दिया, जहर ला करके दिया गया। अच्छा, अगर इतना ही तुम्हारा अकीदा पुख्ता है तो खा के बता दो। तो हजरत साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु अन्हु ने हाथ में जहर लिया और बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मअस्मिहि शैउन फिल अर्ज़ि वला फिस्समाई वहुवस समीउल अलीम पढ़ करके खा लिया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से कुछ भी असर नहीं हुआ। लेकिन उनका ईमान भी उतना मजबूत था, उनका अकीदा भी मजबूत था, और साथ ही साथ उनकी जबान में उतनी तासीर थी कि वो बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मअस्मिहि पढ़ करके जहर भी खा ले तो उन्हें जहर न करें। तो इसीलिए बुज़ुर्गानिदीन फरमाते हैं कि आप भी बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मअस्मिहि हमेशा पढ़ा करो, या नहीं तो कम से कम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हर खाने पीने की चीज, जो भी खाने पीने की हलाल चीज खाते पीते हैं तो उस वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जरूर पढ़ें तो इंशाअल्लाह जादू के असरात से भी महफूज रहेंगे। हजरत सैयदना जुनैद बगदादी रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा गया कि खाना कौन सा नुकसान नहीं करता, कौन सा खाना नुकसान नहीं करता,
तो हजरत जुनैद बगदादी रदियल्लाहु तआला ने फरमाया लाल खाओ और बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ करके खाओ पियो, इंशाल्लाह कोई खाना नुकसान नहीं करेगा। उनका कितना मजबूत अकीदा था। आज डॉक्टर कहते हैं कि ये खाएंगे तो नुकसान होगा, ये खाएंगे तो नुकसान नहीं होगा, मगर बुजुर्गाने दीन फरमाते हैं बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ करके खाओ, इंशाल्लाह वो खाने में नुकसान ही नहीं होगा, उसमें बरकत ही बरकत है, नुकसान कभी नहीं होगा। फिलहाल हमारा ईमान और हमारा अकीदा इस पर मजबूत हो। तो मैं अर्ज कर रहा था कि जादू का असर इंसान को होता है, तदबीरें इख्तियार करने का हुक्म दिया गया कि खास तौर पर जो भी हमें तदबीरें बताई गई जैसे खाने पीने की चीजों में बिस्मिल्लाहिल्लज़ी पढ़ करके खाएं, इंशाल्लाह जादू का असर नहीं होगा। और साथ ही साथ कपड़े जो पहनने के कपड़े हैं वो किसी जादूगर के हाथ नहीं लगना चाहिए। पहने हुए कपड़े अगर किसी जादूगर के हाथ लग जाएं तो उससे भी वो जादू कर सकते हैं, पहने हुए कपड़े से भी जादू होता है। औरतों के मामलात में जो सर के बाल हैं, बालों को कंघी करने के बाद जो बाल निकलते हैं उनको इधर उधर नहीं फेंकना चाहिए, अगर किसी जादूगर के हाथ लग जाए तो उन बालों से भी जादू होता है। तो जिन औरतों के बाल जो सर से निकले अगर वो किसी जादूगर के हाथ लग गए तो उससे भी वो जादू करे तो उसका असर होता है। इसलिए हुक्म दिया गया कि नाखून और बालों को इधर उधर नहीं फेंकना चाहिए, उसको दफन करना चाहिए। दफन करने का हुक्म इसलिए दिया गया है ताकि वो उससे भी जादू हो जाता है। नाखूनों से जो हम नाखून तराशते हैं, ये नाखून अगर कहीं गिरे मिले तो कोई जादूगर है तो वो जादू कर सकता है, क्योंकि जादू के इल्म में इसके भी वो तरीके बताए गए हैं कि नाखून से भी जादू होता है, इंसान के बाल से भी जादू होता है, इंसान की हड्डी से जादू होता है, इंसान के पहने हुए कपड़े से जादू होता है। तो ये जादू के इल्म में ये सारी चीजें हैं, इसलिए तदबीर इख्तियार करने के लिए हुक्म दिया गया कि ये सारी चीजें इधर उधर न फेंकें और इधर उधर इसकी तरफ तवज्जो रखें, ख्याल रहे कि किसी ऐसे वैसे के हाथ न लगे। लेकिन अगर आप पहने हुए कपड़े किसी गरीब फकीर को सदका करें तो उसमें कोई हर्ज नहीं, क्योंकि उसमें तो ऐसा इम्कान नहीं है। शायद शायद कोई बहुत ऐसा सख्त तरीन दुश्मन होगा तो वो अपनी दुश्मनी निकालने के लिए ये तरीका इख्तियार कर सकता है, बाकी वैसे तो अल्लाह के फजल से ऐसा नहीं होगा। बहरहाल जादू से बचने की ये तदबीरें हैं। और अगर किसी पर जादू का असर हो ही गया है, अब जादू का असर कैसे पता चलेगा कि जादू का हुआ है? आम तौर पर लोग जो है जब थोड़ा बहुत परेशान होते हैं तो समझते हैं कि हमारे ऊपर जादू कर दिया गया है, हमारे ऊपर जादू कर दिया गया, हमारी बंदिश हो गई है। ऐसा नहीं है। जादू का असर जब इंसान पर होता है तो उसकी पोजीशन ये होती है कि वो चल फिर नहीं सकता है, चलने के काबिल नहीं होता है, और खाना चाहता है लेकिन खाया नहीं जाता है। यानी उसको या तो खाना खाने की ख्वाहिश ही नहीं होगी, या खाना अगर खाए तो उसमें जरा भी उसको लज्जत ही नहीं मिलेगी, मजा ही नहीं आएगा, और उसके सर पर इतना बड़ा भारी बोझ महसूस होगा, ऐसा लगेगा कि उसके ऊपर कोई बहुत बड़ा पहाड़ रख दिया गया हो, बोझल हो जाएगा, जिस्म बोझल हो जाएगा, उसका सर बोझल हो जाएगा, उसके कंधे और पट्टे बहुत ज्यादा दर्द करने लगेंगे। खवातीन में आमतौर पर पेड़ों में दर्द होने लगता है और कमर में दर्द की बड़ी सख्त शिद्दत से शिकायत होती है, और उनके और कुछ असरात हैं जिनकी अलामतें बयान की गई हैं। बहरहाल ये जादू का असर है, लेकिन जादू के असर से बचने के लिए सबसे बेहतर तरीका यह है कि हमेशा बावजू रहें और वजू की हालत में रहने की कोशिश करें, नापाक न रहें, और अगर नापाक हो भी गए तो ज्यादा देर नापाकी की हालत में नहीं रहना चाहिए, नापाकी की हालत में ज्यादा देर नहीं रहना चाहिए, क्योंकि जो नापाक रहते हैं उन पर जादू का असर जल्दी होता है। साथ ही साथ बावजू रहने की कोशिश करें, और जितना हम बावजू रहेंगे अल्लाह के फरिश्ते अल्लाह ताला हमारी हिफाजत के लिए भेज देता है, तो फरिश्ते रहमत हिफाजत के लिए होते हैं और उनकी वजह से हम बहुत सारे जादू के असरात से भी महफूज रहते हैं। इसलिए भी बावजू रहने की कोशिश करें। वैसे भी बावजू रहने का एक बहुत बड़ा फायदा यह होगा कि कहीं भी अगर हम पहुंचे, नमाज का वक्त हुआ और पानी नहीं है तो भी अल्हम्दुलिल्लाह हम नमाज तो अदा कर सकते हैं।
और उससे मजीद बड़ा फायदा यह भी है कि अगर अल्लाह के हुक्म से वक्त मुकर्ररा पर मौत आ भी गई तो अल्हम्दुलिल्लाह वजू की हालत में मौत हो जाएगी। तो इसलिए बावजू रहने की कोशिश करें, जहां तक हो सके घर से निकलते वक्त वजू करके निकलें, हो सकता हो रास्ते ही में मौत आ जाए। मौत का तो कोई भरोसा नहीं, जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है कब मौत आ जाए, तो इसलिए घर से निकलते वक्त दुआ पढ़ करके वजू की हालत में निकलें ताकि अल्लाह ताला की हिफाजत में भी होंगे और अल्लाह की रहमत के फरिश्ते करीब होंगे और जादू के असरात से महफूज होते हैं। साथ ही साथ तजुर्बात की बुनियाद पर यह अर्ज कर रहा हूं कि कुछ आमिलीन ने अपने तजुर्बे की बुनियाद पर यह कहा है कि अगर किसी के ऊपर जादू का उतारा करके अगर कहीं फेंका गया है, खास तौर पर जो चौराहा होता है, चार रास्ते होते हैं, वहां पर कुछ चीजें उतार करके फेंकी जाती हैं, उसके ऊपर से गुजरने की कोशिश ना करें, साइड से होकर के गुजर जाएं। तो इसीलिए हुक्म भी दिया गया है कि निगाह नीचे रखो, इधर उधर देखते हुए कहीं ऊपर से गुजर जाते हैं तो उसकी वजह से भी कुछ असर हो जाता है, उसके असरात उस पर आ जाते हैं। तो इसलिए इन सब चीजों से भी बचने की कोशिश करें। ये जादू के मुतालिक जो चीजें हमारे इल्म में थी उनके मुतालिक मैंने चंद चीजें अर्ज की हैं। इंशाल्लाह फिर कभी मौका मिला तो तफसील के साथ अर्ज करने के साथ हासिल करूंगा। फिर आखिरी गुजारिश ये है कि इस आयत का आखिरी हिस्सा इंशाल्लाह अगली सनीचर मुकम्मल हो जाएगा। यहां पर जादू का एक असर यह भी है, जैसा कि कुरान पाक की आयत में जिक्र आ रहा है कि मियां बीवी के दरमियान इख्तलाफ और जुदाईगी डालने की कोशिश की जाती है। शोहर और बीवी के दरमियान इख्तलाफ, झगड़े, फसाद दोनों में दूरी पैदा करने के लिए भी जादू किया जाता है, और उसी जादू का असर जब होता है तो फिर दोनों में इतनी अनबन हो जाती है, इतनी अनबन हो जाती है कि दोनों एक दूसरे का चेहरा देखना पसंद नहीं करते। ये भी एक जादू का असर है। दोनों में इतनी सख्त तरीन दुश्मनी हो जाती है कि दोनों एक दूसरे के लिए खून के प्यासे भी हो जाते हैं, एक दूसरे का चेहरा देखना नहीं चाहते हैं, हमेशा झगड़ा होता है, फितना फसाद होता है, घर में चैन नहीं है, सुकून नहीं है, इख्तलाफ है, इख्तलाफ है, झगड़ा है। तो इसको दूर करने की, अगर ऐसी कैफियत महसूस होने लगे, मियां बीवी में झगड़ा और इख्तलाफ होने लगे, तो समझ जाएं कि यहाँ कुछ ना कुछ जरूर असर हो रहा है, तो हमें फौरन उसका इलाज तलाश करना है। उसका सबसे बेहतर इलाज यह है कि घर में दोनों कुरान करीम की तिलावत कसरत से करना शुरू कर दें, और जब भी दोनों करीब आने की कोशिश करें, यानी रात के वक्त बिस्तर पर आए, तो 66 मरतबा ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम, अव्वल आखिर 11-11 बार दुरूद शरीफ और ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम 66 मरतबा पढ़ करके पानी में दम करके पी लें और चेहरे पर छींटे ले लें, तो उसका असर थोड़ा कम हो जाएगा। और फिर अगर वो साथ में रहते हैं तो इंशाल्लाह कोई इख्तलाफ और झगड़ा नहीं होगा। ये एक हमारे बुजुर्गान दीन के बताए हुए तरीके के मुताबिक एक तदबीर है। बाकी अल्लाह के हुक्म से जो हमारे हक में बेहतर है वही होगा, उसके हक उसके लिए दुआ भी करते रहें कि अल्लाह हमारे हक में बेहतर फरमाए। आज का हमारा दर्स ये इसी पर इख्तिताम पसीर है। आज फिर से आपको ये तवज्जो दिलाते हुए अर्ज करना चाहूंगा कि जिंदगी बड़ी कीमती है, जिंदगी हमारी बड़ी कीमती है, ज्यादा जिंदगी की हिफाजत के लिए और अपने मामलात को बेहतर बनाने के लिए हमें बहुत सारी कोशिश करनी चाहिए। जिस तरह हम माल कमाने के लिए मेहनत करते हैं, कोशिश करते हैं, इसी तरह से जिंदगी में आने वाले बहुत सारे जो गलत असरात हैं उनसे बचने और बचाने के लिए भी कोशिश करना चाहिए। उसके लिए बेहतर यह है कि कसरत से नमाजों की पाबंदी करें, दुरूद शरीफ कसरत से पढ़ें और हमेशा अल्लाह को याद रखें, गुनाहों से बचने की कोशिश करें, क्योंकि जब हम गुनाहों से बचने की कोशिश करते हैं, अल्लाह की इबादत और बंदगी की तरफ माइल होते हैं, तो अल्लाह ताला अपने फजल व करम से हमारी हिफाजत फरमाता है, रब की हिफाजत में आ जाते हैं। एक हदीस पाक जो बड़ी मशहूर है, अल्लाह के हबीब हमारे आका सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जो फजर की नमाज अदा कर लेता है वो अल्लाह की हिफाजत में आ जाता है, अल्लाह ताला की हिफाजत में है, अल्लाह ताला उसकी हिफाजत फरमाता है। लिहाजा फजर की नमाज पाबंदी के साथ, जमात के साथ अदा करने की कोशिश करें ताकि हम अल्लाह की हिफाजत में रहें, तो ये सारे जादू वगैरह के असरात से भी हम महफूज रहें। अल्लाह ताला हम सबको अपनी खास हिफाजत अता फरमाए। या इलाहा अल आलमीन या रहमान रहीम।
قرآن مقدس کی اس تلاوت اور تفسیر کے بیان کے صدقے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے یا اللہ ہم سب کی حفاظت و صیانت فرما، تمام آفات و بلیا سے، جن شیاطین سحر آسیب سحر ساحرین جادوگروں کے جادوگروں سے محفوظ فرما، یا اللہ ہمیں اپنے خاص حفظ و امان میں رکھ، یا اللہ ہم سب کی روزی میں عمر میں خوب برکتیں عطا فرما، رزق حلال مسعت عطا فرما، یا اللہ ہمیں عزت و سرفرازی کی زندگی عطا فرما، ہر قسم کی پریشانی سے نجات عطا فرما، تمام وبائی بیماریوں سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ ہم میں جو بھی بیمار ہو گئے انہیں شفاء کاملہ عاجلہ صحت و عافیت و تندرستی عطا فرما، جن جن بھائیوں بہنوں نے دعاؤں کی درخواست کیا اللہ ان کی ساری پریشانیاں دور فرما، بیماریوں سے شفا عطا فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیب الکریم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل وسلم علی سیدنا و مولانا محمد معن الجود والکرم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.